अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त आए हुए हैं जो भाई लोग मेरी वीडियो देखते थे ना। अल्हम्दुलिल्लाह वो दोस्त मेरे पास पहुंच गए हैं और ये पूछेंगे कैसे मेरे पास पहुंचे हैं। पूरी लोकेशन, पूरी मालूमात डिटेल इंशाल्लाह आपको ये बताएंगे यहाँ पे किस तरह का निज़ाम है। ये भाई लोग सुन रहे हैं इंशाल्लाह मेरे भाई, और ये तारीफ़ मेरी नहीं करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। जो बात करेंगे ना सच में बात करेंगे, अपनी ईमानदारी से बात करेंगे। जो यहाँ पे इनके साथ तामन हुआ है, जो इनके साथ मोहब्बत हुई है, जो भी हुआ है ना, इंशाल्लाह लेना देना नसीब और मुकद्दर की बात होती है। ये अपनी ईमानदारी से बात करेंगे, मेरी तारीफ नहीं करेंगे। इंशाल्लाह सुन रहे हैं या मेरे भाई, पूरी मालूमात बताएंगे इंशाल्लाह। और ये जगह कहाँ की है और यहाँ का इखलाक कैसा है, और यहाँ पे जानवर मिलते हैं नहीं मिलते, मौजूद हैं या नहीं है। और इंशाल्लाह पूरी डिटेल, पूरी मालूमात इंशाल्लाह आपको पूछ के इंशाल्लाह आपको बताएँगे। और जो दोस्त शौकीन है ना वो वीडियो देखें, और जो जाके किसी को पैसे भेज देते हैं, वो कहते हैं यार हमारे पास जानवर भेज दे, उनके साथ धोखा फ्रॉड हो जाता है। वो जानवर आपको दिखाते नहीं है, दिखाते भी हैं, भेजते और है, पैसे और चीज़ें ले लेते हैं। इनसे मशवरा लेंगे, उनके मतलब कि क्या बात भाई लोग करते हैं। पूरी डिटेल मालूमात इंशाल्लाह भाइयों से पूछ के आगे अपने भाइयों को शेयर करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान सबसे पहले आपने तारफ़ कराई है, बात करें आप जी। बिशारत अली नागरा फ्राम सियालकोट। सियालकोट लोकेशन पूरी बताएं आप भैया जी। सियालकोट आदम के नागरा, तहसील पसरूर। ठीक हो गया। अच्छा मेरे भाई, आप यहाँ पे कैसे पहुँचे हैं? हम यहाँ पे सुबह रक्षा लेके आए लारी अड्डे से, हमें इधर फार्म पे, और फार्म पे हमने रेस्ट की है। माशाल्लाह इधर रिहाइश का इंतज़ाम है, बहुत अच्छा इंतज़ाम है। ठीक है, उसके बाद यूसुफ भाई हमारे साथ थे और इन्होंने जाके हमें जानवर लेके दिए हैं। हम बिल्कुल माशाल्लाह खुद मुतमईन हैं, इन पे भी मुतमईन है और अपने जानवरों पे भी मुतमईन है। देखिए भैया, मेरी तारीफ़ नहीं करनी, जो बात करनी है सच में बात करनी है। जब आप वहाँ से निकले ना अपने घर से, आप पहली बार पहले आया या नहीं है, जब बंदा नया जगह पर जाता है ना, उनको महसूस होता है यार नई जगह पर जा रहे हैं, वो अपने कैसे लोग हैं। जब आप मुझे मिले, क्या महसूस हुआ आपके दिल में? हमने ऐसे महसूस किया कि जैसे हम पहले भी इनके पास आते हैं, और माशाल्लाह इन्होंने बहुत अच्छा अखलाक, बहुत अच्छा तामन किया हमारे साथ। यहाँ पे कोई धोखा या फ्रॉड? कोई धोखा फ्रॉड नहीं। अच्छा, जो दोस्त कार्गो मंगवाना चाहता है, आप उनको क्या कहना चाहते हैं? या कार्गो मंगवा लें या खुद आके अपने मर्द की पसंद करके चीज़ लेके जाएं? कार्गो मंगवा लेना चाहिए। अगर भाई आपको ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੁਤਮਿਨ ਕਾਰਗੋ ਹੀ ਮੰਗਵਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉੱਥੇ ਪਿੰਡ ਹੀ ਮੰਗਵਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ज़्यादा बेहतर ये खुद आ जाए, पहली बार खुद आ जाओ जगह दे। ਹਾਂ ਵੇਖ ਲਿਆ ना। नहीं, आपने देख लिया ना, ज़्यादा बेहतर ये खुद आ जाए, फिर आप कार्गो मंगवाते रहें। ठीक हो गया। ऐसे ना पहले डेरा दे के फिर कार्गो मंगवाते रहें ऐसे। अच्छा, आपने क्या खरीदा? 8 पर हमने 8 ले खरीदे हैं। क्या, कौन से खरीदे हैं? मुंद्रे मुंद्रे खरीदे हैं। 3-4 माह के बच्चे। अच्छा, 3-3 4-4 महीने के। आज दिन कौन सा है? आज जुमेरात है। जुमेरात है। तारीख क्या है? 11 तारीख है। कितना महीना? पहला महीना 2024। सही है। अच्छा, आपके शहर में आपको क्या यहाँ पे जानवर महंगा मिला या सस्ता मिला है? ਇਹ ਸਾਡੀ ਪਸੰਦ ਦੇ ਮਿਲੇ ਨੇ। पसंद आपकी है माशाल्लाह, लेकिन आपके शहर से में कितना महंगा या सस्ता मिले, ये तो मुझे बता सकते हैं? बेहतर मिले। बेहतरीन जिस तरह ਸਾਨੂੰ मतलब आपके शहर से मुनासिब मिला ਇੱਥੋਂ तकरीबन आप? ਡੇਰੇ ਤੇ ਲੈਣੇ ਹਨ, ਸਾਨੂੰ ਡੇਰੇ ਤੇ ਮਿਲ ਗਏ ਨੇ। माशाल्लाह। अच्छा, तकरीबन आपके शहर से कितना जानवर सस्ता मिला है? ਇੱਥੇ हाँ, आपके शहर से तकरीबन 10,000 रुपया सस्ता है। आपके शहर से तकरीबन 10,000 जानवर ਡੇਰੇ सस्ता ਦਾ मिला। ਡੇਰੇ ਦਾ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ। अच्छा अच्छा अच्छा, आप दोस्तों को, भाइयों को क्या मैसेज देना चाहते हैं? क्या मेरे पास आना चाहिए या नहीं आना ਆਉਣਾ चाहिए? ਚਾਹੀਏ, ਡੇਰੇ ਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਮਿਲੇਗਾ ਬੱਚਾ। अच्छा, आना ਉੱਥੇ- चाहिए। ਆਹੋ, ਉੱਥੇ ਦੂਸਰੀਆਂ ਸਾਈਡਾਂ ਦੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ। सही है। अच्छा, यहाँ की लोकेशन क्या है मेरी? ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ। लोकेशन मेरी कहाँ की है? ਇੱਥੋਂ डेरा गाजी खान की, डेरा खान। गाजी खान शहर की, डेरा गाजी खान। गोट फार्म। डेरा गाजी खान है, जमपुर रोड, और बिस्मिल्लाह गोट फार्म भी है, और मुंद्रा गोट फार्म भी है। ऐसे ही है ना मेरा? और ये मेरा गोट फार्म है। मैं आपको बैक कैमरे से आपको जानवर भी दिखाता हूँ जो भाइयों ने ली है। अच्छा, जो सौदा लिया ना, ये कहाँ से जाके लिया है? ये मंडी से लिया है। मंडी से लेके लिया। मंडी पे जा कोई मसला मिसाइल, कोई परेशानी, कोई ऐसा नहीं। सौदा आपकी मर्जी का हुआ या मेरी मर्जी का हुआ है? हमारी मर्जी का हुआ। आपकी मर्जी का हुआ है जब मेरी मर्जी हुई थी, या जबरदस्ती या कुछ हमारी मसला मिसाइल? हमारी मर्जी का हुआ। अच्छा, यहाँ पे मेरे पास सिर्फ यही जानवर थे या इससे अलावा और भी जानवर हैं? और भी जानवर, बड़े जानवर भी हैं।
यहाँ पे कोई मेरा वैसे कोई फार्म वगैरह है जब वैसे बस ऐसे बैठा हूँ मैं। फार्म है, फार्म है बहुत माशाल्लाह। बड़ा। बाकी मेरे भाई आपको फार्म भी दिखाता हूँ। आप जितना भी जानवर लेना चाहते हैं ना मेरे भाई, आप आगे ना खुद आके अपनी मर्द की पसंद की चीज़ लेके जाएं, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। आप कितने लोग आए हैं मेरे पास? 2 भाई। दो भाई। आपका नाम क्या भैया? इम्तियाज। इम्तियाज़ भाई भी हैं। और आपका नाम क्या है? बिशारत अली नागरा। बिशारत अली। और ये 2 भाई अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास आए हैं। और आप अगर इससे इलाके के वीडियो, इनके इलाके में वीडियो देख रहे हैं ना, अपने मतलब सियालकोट से, अगर आप इनके नज़दीक है ना, आप इनको भाइयों को जाके मिलें। और ये यूसुफ भाई कैसा आदमी है मेरे भाई, देखो मैं आपको बार बार कहता हूँ, तारीफ़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जहाँ तुम्हारा दिल मुतमईन है आप उसी से ख़रीदा करें। लेकिन ये है, आप किसी से ख़रीदते हैं ना जानवर ना, देखभाल के लिए ख़रीदा करें, लेकिन किसी से मशवरा लिया करें, यार हाँ ठीक है हम ये काम करने लगे हैं, ये काम कैसा है। देखो मैं यकीनन मेरे पे झूठ नहीं बोलूँगा, कभी भी झूठ नहीं बोलूँगा। अपने फ़ायदे के लिए वीडियो नहीं बनाता मेरे भाई, मैं मेरा कारोबार बढ़े, ऐसा कोई सीन नहीं है। ये चाहता हूँ एक मेरा भाई कारोबार करे, एक वो कारोबार करें जो उनको पता नहीं है, उनको अच्छी मालूमात दें, उनको अच्छा गाइड करें। हाँ यार आप इतने पैसे से काम करें, आपके लिए ज़्यादा जानवर ये बेहतर है, आप वही जानवर खरीदें जो आपके लिए बेहतर हो, जो आपको मुनासिब मिले मेरे भाई। बाकी अच्छा भैया, मंडियाँ क्या रेट, मंडियाँ महंगी हैं या सस्ती जा रही हैं? मंडियाँ महंगी जा रही हैं अभी। हाँ जी। अच्छा अभी पिछड़ी बाकी की निस्बत बेहतर हैं, क्योंकि सर्दी है, मौसम सर्दी की वजह से जो ना वो जानवर बोला मिल रहा है। अच्छा। अभी मैं जानवर आपने बोला ना मंडी महंगी जा रही है। जी भाई, पहले की निस्बत मुनासिब है ना। अच्छा पहले से मतलब अभी मंडी मुनासिब जा रही है, सर्दी क्योंकि ये जो पार्ट आपने बोला है ना अभी मंडी महंगी, मैं पार्ट डिलीट नहीं करूँगा, इसमें हटाना नहीं है। जो बात है सच में करें, पहले से तकरीबन आपको क्या लगता है मंडी कितना महंगे, कितना पहले से बेहतर है, काफ़ी बेहतर है। तकरीबन कितना बेहतर है? कम से कम जो 7-8 हज़ार रुपये का फ़र्क है। 7-8 हज़ार का फ़र्क है। देखिए मेरे भैया, जो बात करें ना इसमें कोई पार्ट मैं हटाऊंगा नहीं, जो बात है सच में बता रहे हैं भाई, मेरी तारीफ नहीं कर रहे। अल्लाह पाक इनको हिदायत दे। बाकी जानवर आपको दिखाता हूँ, इन्होंने कौन से भाई इन्होंने जानवर खरीदे हैं। ये जानवर है मेरे भाई आपके सामने, ये भाई ने जो लोगों ने जानवर खरीदे हैं ना, इनकी अपने पसंद के जानवर हैं मेरे भाई। और इन्होंने ये नस्लें सिर्फ इसमें 2 हैं। कौन कौन सी? इसमें लाखा और कक्का जानवर, माशाल्लाह 2 नस्लें के जानवर आ रहे हैं। और इनमें इनकी उम्र आपने खुद पहचान लोगे इनकी उम्र कितनी होगी। अगर मेरे भाई आपने कारोबार करना है ना, लाजमी नहीं आप लाखों से कारोबार किया जाता है, इसका कारोबार जो ना हज़ारों से किया जाता है। अगर आपके पास इतना पैसा नहीं है, 1-2 रखें, 2-4 रखें मेरे भाई, अपना कारोबार करें। अपने कारोबार में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही बरकत है और इजाफा ही है मेरे भाई, क्योंकि सुन्नत वाला काम है मेरे भाई। आप छोटे जानवर रखें या बड़े जानवर रखें, वो हर किसी की अपनी पसंद होती है, हर किसी की अपनी चॉइस होती है। मैं ये नहीं चाहता मेरे भाई आप बड़े जानवर रखें, आप ऐसा साइज़ रखें, ऐसा कोई सीन नहीं है मेरे भाई। इन्होंने जानवर खरीदे हैं, 7 जानवर हैं मेरे भाई, इन्होंने रोज़ी के लिए लिया है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये भाई लोग इंशाल्लाह लेके जाएंगे, अल्लाह पाक इनको रोज़ी दे। यहाँ से लेके वहाँ पे खुद थोड़ी मेहनत करेंगे, पालेंगे इनको, इंशाल्लाह अल्लाह पाक इनको रोज़ी देगा। अगर आप भाई भी जितना जानवर लेना चाहते हैं ना, आपको मिल जाएंगे। बाकी वो भी मेरे भाई जानवर मेरे खड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो भी चेक कर ले। आपको 10 चाहिए, 50 चाहिए, 30 चाहिए ना, पीछे भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रकबे पे जानवर खड़े हैं। जितना भी तादाद के हिसाब से आपको जानवर चाहिए ना, आपको उतना जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिलेगा। मैं अपने भाई को कहता हूँ, मेरे भाई देखिए अगर जानवर लेना चाहते हैं ना, किसी से भी लेना चाहते हैं, आप आए खुद आके देखभाल के लेके जाए, ज़्यादा बेहतर है। जो दोस्त हमारे ऊपर इतबार भरोसा रखते हैं ना, हम उनको कार्गो भी कर सकते हैं, पेमेंट आपको पहले देनी पड़ेगी। मैं उन दोस्तों को गुजारिश करता हूँ मेरे भाई, जो दोस्त वीडियो देखते हैं और सही तरह से वीडियो नहीं देखते हैं, उनके साथ आदमी के साथ रब्ता कर लेते हैं। देखिए मेरे भाई, जो दोस्त भाई ना आपको मंडी पे जो रेट खुद अपने वीडियो भी आप बनाता है और रेट भी आप वो ही मांगता है, पूरी मंडी का मालिक बन जाता है वो। आप थोड़ा उससे होशियार रहना होगा मेरे भाई, क्योंकि आपको मंडी की मालूमात आपको दे ही नहीं रहा, मंडी के आपको रेट भी नहीं बता रहा। मंडी के रेट का तब पता चलेगा जब सस्ती मंडी होगी, महंगी होगी ना। मालिक से पूछें, मालिक से रेट पूछ के, क्योंकि वो जानवरों का मालिक है, वो रेट करे, फिर आगे मालूम पूछ के आगे हमें कम फार्म करें, तब भी पता चलता है ना मंडी के रूटीन का। हाँ यार ये मंडी महंगी है या सस्ती है। अगर इनका जानवर का ये किसी और के जानवर हैं, मैं अपने थ्रू रेट बता दूँ, वीडियो भी खुद बनाने वाला, आपको कैसे पता चलेगा हाँ यार इनका ये रेट है। 50 वाली का मैं 15,000 30,000 बोल दूँ, आप कहेंगे यार ये बहुत मुनासिब है। ऐसा नहीं है, 50 वाली चीज़ आपको 50 की मिलेगी मेरे भाई, लेकिन ये है आपके शहर से आपको सस्ती चीज़ यहाँ से मिलेगी। बाकी उन दोस्तों से होशियार रहना होगा मेरे भाई, जो अपने मुंह से रेट वगैरह सारा कुछ यहाँ अपने मुंह से बता देते हैं।
पूरी मंडी के मालिक बन जाते हैं। बाकी उससे थोड़ा होशियार रहना होगा। बाकी ठीक है मेरे भाई, उम्मीद है मेरी वीडियो आपको अच्छी पसंद आई होगी। जिस दोस्त को मुझे मेरी वीडियो पसंद आई है, मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब करना होगा, यूट्यूब चैनल, मेरा फेसबुक पेज भी आप फॉलो करना होगा, ताकि आगे मज़ीद भी अपने भाइयों को, दोस्तों को दिलचस्पी से आपको वीडियो दिखाता रहूँ।